जिस इंसान को यह लगता है कि उसके सपने बैठे बैठे पूरे हो जाएंगे, वो कल भी वही बैठा था, वो आज भी वही बैठा है और वो कल भी वही बैठा रहेगा। यदि वाकई में अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, तो उठो और आगे बढ़ो और कर डालो उस काम को जिसको करने के लिए बहुत दिनों से सोच रहे हो। आज अभी इसी वक्त उस सोच को खत्म कर डालो, नहीं तो वो सोच तुम्हें खत्म कर डालेगी।